गजब बेइज्जती है। पागल है क्या भोसड़ी के? नहीं भाई, कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। गुड जॉब।
गजब बेइज्जती है। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं? वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। Why are you crying?